हेलो माय डियर लवली स्टूडेंट्स, वेलकम बैक टू योर क्लास। ओके माय डियर स्टूडेंट्स, सो इन दिस वीडियो वी आर गोइंग टू स्टार्ट अ न्यू लेसन। विच लेसन? लेसन नंबर 3। एंड व्हाट इज द नेम ऑफ द लेसन? डू यू नो? नो यू डोंट नो, सो डोंट वरी, आई विल से यू। द नेम ऑफ द लेसन इज एनिमल्स एंड देयर फीडिंग हैबिट्स। व्हाट इज द नेम ऑफ द लेसन? द नेम ऑफ द लेसन इज Animals and their feeding habits. Now, what do we mean by feeding habits? Feeding habits means on what they feed. Feed means eat food. Okay, so in this chapter, in detail, we are going to see the feeding habit means eating habit of animals. Okay, so without wasting much of our time, come, we will start our today's video. Okay, my dear students, so here is your chapter number 3. Before starting the lesson, let me tell you one thing. When I will read the lesson, you will keep your finger on the line and you will keep your pencil also with you. Why pencil? Because if we find some hard words, then what we will do? We will underline the hard words with the pencil. Okay? So, now we are going to start the chapter. Chapter 3, Animals and their Feeding Habits. Now, what do you mean by feeding? Feeding means खाना खाना। अब कौन कौन सा एनिमल क्या क्या खाता है? We will see in this chapter in detail. Okay? We see a number of animals around us having their food. The cow eats grass. The frog catches an insect. The cat kills the rat. The lion pounces upon the deer. Different kinds of animals eat different types of foods. Now, we see number of animals around us. Number of animals around us means हम अपने घर के आसपास बहुत सारे animals को देखते हैं. For example, cow, cat, buffalo, goat, dog. इन सबको देखते हैं. Okay, the cow eat grass. मतलब cow grass खाती है. Frog catches an insect. Frog means मेंढक. मेंढक क्या खाता है? जानवर खाता है. Cat kills the rat. बिल्ली चूहे को खाती है. The lion pounces kills upon the deer. Lion क्या? Deer को मार के उसको खाता है. Means pounce is a hard word. So what you will do? You will underline the hard word. Different kinds of animals eat different types of food. Now here you can see different kinds of animals. Cow eat grass. Lion eat flesh. Cheetah is also eating flesh. So different kinds of animals eat different kinds of food. Now we will see the food of animals. Animals cannot prepare their own food. They depend upon plant or other animals for their food. Now animals cannot prepare their own food. Animals, जानवर अपना खाना खुद बनाते हैं क्या? No, they cannot prepare their own food. Cow eat grass. यानी कि cow क्या खाती है? Grass खाती है जो जमीन में उगती है. लायन क्या खाता है? दूसरे जानवरों को खाता है. चीता दूसरे जानवरों को खाता है. तो ये लोग अपना खाना खुद नहीं बनाते. दे कैन नॉट प्रिपेयर देयर ओन फूड. एनिमल्स आर डिवाइडेड इनटू 3 डिफरेंट ग्रुप्स अकॉर्डिंग टू देयर फीडिंग हैबिट्स. नाउ एनिमल्स आर डिवाइडेड इनटू 3 डिफरेंट ग्रुप्स. हाउ मेनी ग्रुप्स? 3 डिफरेंट ग्रुप्स. अब एनिमल्स को इनके खाने के बेसिस पे उनको 3 अलग अलग ग्रुप्स में डिवाइड कर दिया, मतलब बांट दिए. नाउ वी विल सी herbivorous or plant eating animal. Herbivorous is a hard word, so what you will do? You will underline the word herbivorous. Now what do you mean by herbivorous? Herbivorous ka matlab kya? Herbivorous ka matlab ye hai jo plant khate hain, matlab jo ghas phus khate hain, matlab ghas khane wale animals, usko hum kya bolenge? Herbivorous animals. Okay, the rabbit, here cow, hare, cow, sheep, goat, horse, deer, zebra, giraffe and elephant eat only plants. They eat grass, leaves and vegetables. Such animals which eat plants and other plants parts are called plant eating animals or herbivorous. Now you can see here rabbit, cow, goat, sheep, deer, zebra, ye sab kya khate? Grass khate. और वेजिटेबल्स खाते हैं, क्योंकि ये लोग दूसरे जानवरों को तो नहीं खाते, ये सिर्फ घास फूस खाते. सो सच एनिमल्स आर कॉल्ड हार्बिवरस. मतलब घास फूस खाने वाले जानवरों को हम क्या बोलेंगे? हार्बिवरस एनिमल बोलेंगे. क्यों बोलेंगे? क्योंकि वो सिर्फ घास खाते हैं, दूसरे जानवरों को नहीं खाते. ओके, नाउ माय डियर स्टूडेंट्स, विल टर्न द पेज.
Now we will see carnivorous or flesh eating animals. Carnivorous is a hard word. So what you will do, you will underline the word carnivorous. So the lion, tiger, leopard and wolf kill other animals like the rabbit, deer, sheep, goat and bison and eat their flesh. Such animals which eat the flesh of other animals are called flesh eating animal or carnivorous. Now carnivorous animals किसको बोलते हैं? वो animals को बोलते हैं जो दूसरे animals को मार के खाता है. कौन कौन खाता है? Wolf हो गया, lion हो गया, cheetah हो गया. ओके, ये सब क्या खाते हैं? दूसरे animals को खाते हैं. तो इसको हम क्या बोलेंगे? Carnivorous animal, मतलब जो मांस खाने वाले जानवर है उनको हम बोलेंगे carnivorous animal, क्योंकि ये जानवर कभी घास नहीं खाते, ये हमेशा दूसरे छोटे जानवरों को मार के ही खाते हैं. तो हम इनको क्या बोलेंगे? कार्निवरस एनिमल्स. नाउ वी विल सी ओमनीवरस और एनिमल्स विच ईट बोथ एनिमल्स एंड प्लांट्स. नाउ ओमनीवरस इज अ हार्ड वर्ड, सो व्हाट यू विल डू, यू विल अंडरलाइन द वर्ड ओमनीवरस. नाउ ओमनीवरस, ओमनीवरस किसको बोलते हैं? ओमनीवरस एनिमल्स उसको बोलते हैं जो दोनों खाते हैं, एनिमल्स भी और प्लांट्स भी. अब ये कैसे है, एनिमल्स भी खाते हैं और प्लांट्स भी? नाउ वी विल सी. देर आर सम एनिमल्स लाइक द बियर, कैट, डॉग, क्रो, पीकॉक, मंकी एंड कॉक विच ईट बोथ प्लांट्स एंड एनिमल्स. नाउ एनिमल्स लाइक जानवर जैसे हो गए अपने, क्या बोलते हैं, बियर हो गया, बियर मतलब भालू, कैट बिल्ली, डॉग कुत्ता, क्रो यानी कि कौवा, पीकॉक यानी कि मोर, मंकी बंदर एंड कॉक मतलब मुर्गा. ईट बोथ प्लांट्स एंड एनिमल्स मतलब ये जानवर दोनों दोनों चीज़ें खाते हैं. दोनों चीज़ें कौन सी? ये घास फूस भी खाते हैं और दूसरे जानवरों को भी खाते हैं. द बियर ड्रिंक्स हनी एंड सक्स द ब्लड ऑफ अदर एनिमल्स. नाउ बियर मतलब भालू, भालू क्या पीता है? हनी, हनी मतलब शहद. भालू शहद भी पीता है और दूसरे एनिमल्स का ब्लड भी, यानी कि खून भी पीता है. ठीक है. द क्रो ईट स्मॉल वर्म्स, डेड एनिमल्स एंड ग्रेन्स. नाउ द क्रो, क्रो मतलब कौवा. कौवा क्या खाता है? छोटे छोटे कीड़े मकोड़े खाता है और ग्रेन्स यानी कि जो दाने डालता है, दानों को भी खाता है. हैंस एंड कॉक्स ईट ग्रेन्स ऑफ ऑल काइंड्स, टाइनी वर्म्स एंड इंसेक्ट्स. नाउ हैंस एंड कॉक मतलब मुर्गा और उसके बच्चे. ठीक है. वो क्या खाते हैं? सारे टाइप के छोटे छोटे कीड़े मकोड़े और दाने भी जो इंसान डालते हैं. द पीकॉक ईट्स नट्स, ग्रेन्स एज वेल एज स्नेक्स. पीकॉक यानी कि मोर, पीकॉक्स क्या खाते हैं? नट्स, ग्रेन्स एज वेल एज स्नेक्स. तो पीकॉक्स ग्रेन्स भी खाते हैं और एनिमल्स को भी खाते हैं यानी कि स्नेक्स को भी खाते. सच एनिमल्स विच ईट बोथ प्लांट्स एंड एनिमल्स आर कॉल्ड ओमनीवरस. अब ये एनिमल्स जो प्लांट यानी कि घास फूस भी खाते हैं और फ्लैश यानी कि दूसरे जानवरों को भी खाते हैं, उसको हम क्या बोलेंगे? ओमनीवरस. ओमनीवरस मतलब दोनों टाइप की चीज़ें खाने वाली, मतलब घास फूस भी खाने वाले और दूसरे जानवरों को भी खाने वाले. अंडरस्टूड? द फीडिंग हैबिट ऑफ एनिमल्स डिपेंड अपॉन द पार्ट्स ऑफ देयर बॉडी. नाउ पार्ट्स ऑफ द बॉडी मीन्स जानवरों के बॉडी के साइज के हिसाब से पता चलता है कि वो कितना खाना खाते, कितना मीट यानी दूसरे जानवर को खा सकते. जैसे क्रो हो गया, वो चूहे को खा के अपना पेट भर लेगा. ठीक है. बट बियर, बियर चूहे को खाएगा तो उसका पेट भरेगा क्या? नो. सो दिस डिपेंड्स ऑन द साइज, हाउ मच दे कैन ईट. ओके. टीथ, माउथ पार्ट्स, claws and legs are the important parts that help animals when they are feeding. Now teeth, claws and legs. Claws means जानवरों के हाथ, mouth part मतलब उनका मुंह का portion और legs यानी कि उनके पैर. ये सब क्या करते? उनको खाना खाने में help करते. किन को help करते? ये animals को help करते. Okay my dear students. Now we will see page number 153. Teeth of herbivorous. The herbivorous have two sets of teeth on the upper and lower jaw.
मतलब हार्बीवरस एनिमल्स, हार्बीवरस एनिमल्स कौन हो गए अब, जो घास फूस खाते, उनके दांत कैसे रहते, उनके दांत को टू सेट्स रहते हैं, एक नीचे की तरफ और एक ऊपर की तरफ। द फ्रंट टीथ ऑफ दिस एनिमल्स आर सिचुएटेड टू कट ग्रास एंड लीव्स, मतलब इनके जो सामने के दांत है, इनके सामने के दांत घास फूस को, लीव्स को, पत्तों को कट करने के लिए काम आते हैं। दे हैव शार्प कटिंग टीथ इन द फ्रंट एंड स्ट्रांग ग्रिडिंग टीथ एट द बैक फॉर चूइंग द प्लांट फूड, मतलब सामने के जो दांत है उनको पत्तों को काटने के काम आता है, बट उनके पीछे के जो दांत है वो पत्तों को चबाने के यानी च्यू करने के काम आता है। दे डू नॉट नीड एनी टीथ फॉर टियरिंग देयर फूड, सो देर इज अ गैप बिटवीन द फ्रंट एंड द बैक टीथ, मतलब सामने के टीथ पत्तों को तोड़ने के काम आते हैं, पीछे के टीथ उनको चबाने के खाने के काम आते हैं। सामने के और पीछे के टीथ के बीच में थोड़ा सा गैप रहता है, क्यों गैप रहता है, क्योंकि उनको चबाते टाइम थोड़ा सा डिस्टेंस यानी कि थोड़ी सी जगह चाहिए रहती है इसीलिए। ओके, टीथ ऑफ कार्निवरस, द टीथ ऑफ कार्निवरस लाइक डॉग, टाइगर, फॉक्स और लायंस हैव अ पेयर ऑफ लॉन्ग पॉइंटेड शार्प टीथ कॉल्ड कैनिस। कैनिस इज अ हार्ड वर्ड, सो वट यू विल डू, यू विल अंडरलाइन द वर्ड कैनिस। सो द टीथ ऑफ कार्निवरस, टीथ ऑफ कार्निवरस मीन्स एनिमल्स हो दो आर ईटिंग फ्लैश, मतलब जो मांस खाने वाले जानवर हैं उनके दांत कैसे रहते, ठीक है। दिस टीथ हेल्प इन टेयरिंग द फ्लैश ऑफ दैट प्रेज, मतलब जो जानवर फ्लैश यानी कि मांस खाने वाले हैं उनके दांत बहुत ही ज़्यादा पॉइंटेड रहते हैं। क्यों पॉइंटेड रहते हैं, क्योंकि उनको फ्लैश, दूसरे जानवर को फ्लैश को कट करके खाना रहता है। दे हैव स्ट्रॉन्ग शार्प ग्रेडिंग टीथ एट द बैक टू च्यू द फ्लैश एंड द बोन्स, समटाइम्स द ग्रेडिंग टीथ हेल्प दैम टू ब्रेक बोन्स, मतलब जो दूसरे जानवरों को खाता है उन जानवरों को, उनके जानवरों के मांस काटने के लिए, चीरने के लिए और उनकी हड्डियाँ को खाने के लिए उनको एकदम शार्प और ग्रेडिंग टीथ की ज़रूरत पड़ती है, जो उन दूसरे जानवरों की हड्डियों को चबाने के काम आ सकता है। तो इनके दांत एकदम पॉइंटेड रहते हैं, जो दूसरे जानवरों की स्किन को फाड़ के उनके हड्डियों को खाने के काम आता है। ओके माई डियर स्टूडेंट्स, यर आई एंड माई टूडेज हाफ लेसन, बट इन द नेक्स्ट वीडियो आई विल कंटिन्यू द रेस्ट ऑफ द हाफ लेसन। ओके माई डियर स्टूडेंट्स। ओके माई डियर स्टूडेंट्स, इन टूडेज वीडियो वी हैव कम्प्लीटेड हाफ लेसन, मीन्स थर्ड चैप्टर का हमने आधा लेसन कम्प्लीट किया है। आई विल कंटिन्यू इन द नेक्स्ट वीडियो द रेस्ट ऑफ द लेसन, इसका जो बचा हुआ लेसन है मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में एक्सप्लेन कर दूंगी। ओके ओके माई डियर स्टूडेंट्स, सो यर आई एम एंडिंग माई टूडेज वीडियो, सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट टाइम। Till that time, stay safe, stay home, stay healthy, take care, don't disturb your parents. Okay, see you in the next video. Bye bye.